जय। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रीवा है। लोकसभा चुनाव लगभग अपने अंतिम चरण पर है, लेकिन आरोप प्रत्यारोप का खेल थमने का नाम नहीं ले रहा है। राहुल गांधी का नारा चौकीदार चोर है के जवाब में जब से नरेंद्र मोदी ने राजीव गांधी को एक भ्रष्टाचारी नेता बुलाया है, तब से देश में ऐसी स्थिति खड़ी हो गई है जैसे मानो किसी ने मधुमक्खी के छत्ते पर ढेला मार दिया हो। आए दिन राजीव गांधी की नई करतूतें सामने आ रही हैं। रामलीला मैदान की रैली में जब नरेंद्र मोदी ने जानकारी दी कि भारत के प्रमुख वॉरशिप INS विराट का इस्तेमाल राजीव गांधी ने अपने निजी मनोरंजन और निजी छुट्टियों के लिए किया था, तब लोगों को लगा कि मोदी जी की बात मात्र एक जुमला है। लेकिन भाषण के समाप्त होते ही इंडिया टुडे ने इंटरनेट पर एक स्टोरी डाली जिसमें राजीव गांधी की तथाकथित निजी छुट्टियों और मनोरंजन का विस्तृत ब्यौरा दिया गया है। इंडिया टुडे मैगजीन के 31 जनवरी 1988 के रिपोर्ट के अनुसार अनीता प्रताप जी ने इस पूरे हॉलीडे का ब्यौरा दिया है। अनीता प्रताप जी लिखती हैं कि राजीव गांधी ने पूरी कोशिश की थी कि प्रेस मीडिया उनसे दूर रहे। इसके बावजूद इंडियन एक्सप्रेस और बाकी मीडिया के फोटोग्राफर ने काफी तस्वीरें निकाल ली थी। राजीव गांधी ने भारतीय नौसेना के वॉरशिप का इस्तेमाल किया, जो कि बेहद आश्चर्यजनक, चौंका देने वाली बात थी। द्वीप का यह छोटा सा हिस्सा बेहद सावधानी के साथ चुना गया था। इस हिस्से पर मीडिया का पहुंच पाना बिल्कुल भी आसान नहीं था। 26 दिसंबर 1987 को द्वीप का यह हिस्सा तब सुर्खियों में आया जब राजीव गांधी के बेटे राहुल गांधी ने ऑरेंज और व्हाइट कलर के लक्षद्वीप प्रशासन के हेलीकॉप्टर से उड़ान भरी। राजीव गांधी के लाख प्रयासों के बावजूद भी कि मीडिया के साथ संपर्क ना हो, राजीव गांधी के जो इनवाइटीज थे, जिन्हें राजीव गांधी ने आमंत्रित किया था, उन्होंने ही खबर बना दी। इस प्राइवेट पार्टी में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के 4 दोस्त और राजीव गांधी और सोनिया गांधी शामिल हुए। इसके अलावा सोनिया गांधी के बहन बहनोई और उनकी बेटी और उनकी विधवा मां आर मैनो, एक भाई और मामा जी शामिल हुए। इसके अलावा अमिताभ बच्चन जी, जया बच्चन जी और अमिताभ बच्चन के भाई अजिताभ बच्चन की बेटी भी शामिल हुई। और दूसरे भारतीय मेहमानों में पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण सिंह के भाई विजेंद्र सिंह की बेटी और पत्नी भी इस पार्टी में गए। इसके अलावा 2 दूसरे विदेशी मेहमानों ने भी इस पार्टी की शोभा बढ़ाई थी। आजकल गलत कारणों की वजह से राजीव गांधी इस लोकसभा चुनाव का हिस्सा बने हुए हैं। बयानबाजियां रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। एक और कांग्रेस और कांग्रेस के समर्थक राजीव गांधी को महान बताने और महान साबित करने की अचूक कोशिश कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी और उसके समर्थक राजीव गांधी की रोज एक नई करतूत को सामने लेकर आ रहे हैं। खैर, इस पूरे मसले से रिलेटेड जो इंडिया टुडे की जो रिपोर्ट है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूं। जिसे अंग्रेजी भाषा का ज्ञान है, नॉलेज है, वह इसे डिटेल में पढ़ सकता है, समझ सकता है कि यह पूरा मसला क्या है। और जिसे अंग्रेजी भाषा का ज्ञान नहीं है, वह गूगल ट्रांसलेटर के द्वारा उसकी मदद से इसे ट्रांसलेट करके और भी विस्तृत तरीके से समझ सकता है कि राजीव गांधी ने किस तरीके से भारत के प्रमुख वॉरशिप INS विराट का इस्तेमाल अपने निजी मनोरंजन और छुट्टियों के लिए किया था।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। भारत माता की जय। जय हिंद। राम राम। राम राम दोस्तों, मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाइए और मेरे चैनल पर अपलोड होने वाले नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए सामने लगी हुई घंटी को प्रेस करना ना भूलें। राम राम। जय हिंद।